अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हमारे पास एक गाड़ी आई है, कस्टमर लेके आया गाड़ी। तो कहता है मैंने ना इसकी ट्यूनिंग करवाई है और इसका आरपीएम नहीं स्टेबल हो रहा ना। तो मैकेनिक ने इसको कहा है कि भाई थोड़ी देर चलाएं, थोड़े दिन 2-3 दिन चलाएं और इसके आरपीएम जो उनसे स्टेबल हो जाएंगे, अपनी जगह पे आ जाएंगे। तो कहते हैं मैंने चलाई भी है गाड़ी, उसके बाद भी आरपीएम स्टेबल नहीं हुआ। असल में हमारे मैकेनिक्स को नई इलम इसकी थ्रॉटल लर्निंग होती है, आइडल वॉल्व लर्निंग होती है गाड़ी की, टोयोटा हो, होंडा हो, कोई भी इलेक्ट्रिक थ्रॉटल है जिसमें उसमें लर्निंग होती है और उसको करवाना चाहिए। ठीक है, आप देख सकते हैं हम इसको लर्निंग कर रहे हैं और इसके बाद इसके आरपीएम अपनी जगह पे स्टेबल हो गए हैं। अब हमने इसकी लर्निंग करवाई है और कस्टमर अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा सेटिस्फाई गया है हमसे। तो मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमसे रब्ता कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा।